कृपया ध्यान। अरे इस ड्राइवर को 1 घंटा हो गया, ट्रेन चला क्यों नहीं रहा? रुक साले, तेरी तो भी कंप्लेंट करता हूँ। हेलो पुलिस। हाँ बोल, क्या हुआ? सर ये ड्राइवर ट्रेन नहीं चला रहा, अब आप ही कुछ कर सकते हो। भाई इसमें मैं तो कुछ नहीं कर सकता, लेकिन हाँ सिंघम सर जरूर कर सकते हैं। रुक अभी बुलाता हूँ। हेलो सर, जल्दी से ट्रेन की पटरी पे आ जाओ, आज हमें आपकी बहुत ज्यादा जरूरत है। हाँ भाई, क्या हो गया? अरे सर मेरे को इस ट्रेन में बैठे 1 घंटा हो गया, ये ट्रेन चला ही नहीं रहा ड्राइवर। अरे तुम दोनों में दिमाग नहीं है क्या? तुम दोनों एक बार मेरे साथ चलो। चलो चलो। ये देखो, जब ट्रेन में इंजन ही नहीं लगा हुआ तो ट्रेन चलेगी कहाँ से? तो सर फिर अब कुछ तो इलाज होगा इस ट्रेन को चलाने का। हाँ, एक इलाज है, जैसे ही लोग नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएंगे ये ट्रेन बिना इंजन के चल पड़ेगी। विश्वास नहीं होता तो दबा के देख लो।